तो एक गाइस अभी हम निकल गए हेला को लेने के लिए। सबको पता था हेला की मीटिंग करवानी थी, तो हम उसको एक मीटिंग तो उसकी होगी थी, उसको फिलहाल वहीं छोड़ के रखे हम। अब जा रहे हैं इसकी दूसरी, आज इसकी हाँ वो माउस कैनल में आज इसकी दूसरी मीटिंग होएगी और उसके बाद उसको वापस हम अपने घर लेके आएंगे। तो फिलहाल चलो चलते हैं, उसको दिमाग दिखाता हूँ मैं कि हेला हमारी कैसी है, और आपको वो दिखाता हूँ बब्जी जो डायरेक्ट इम्पोर्ट है और उसका सन।